शरीर खुद को रिपेयर कर सकता है। अगर आपकी हड्डी टूट जाए तो वो जुड़ जाएगी, अगर स्किन कट जाए तो वो भर जाएगी। लेकिन दांत आपके शरीर का इकलौता ऐसा हिस्सा है जो खुद को ठीक नहीं कर सकते। एक बार दांत टूट गया या सड़ गया तो वो हमेशा के लिए गया। बहुत लोगों को लगता है कि दांत हड्डियां हैं क्योंकि दोनों सफेद और सख्त होते हैं, लेकिन ये सच नहीं है। हड्डियां अंदर से स्पंज जैसी होती हैं और उनमें मैरो होता है जो खून बनाता है, जबकि दांत ठोस होते हैं और मरे हुए नहीं बल्कि जिंदा होते हैं।